हर प्रॉब्लम का कोई ना कोई सोल्यूशन तो होता ही है। नमस्कार दोस्तों, आज है मेरा डेयरी फार्म शुरू करने का 13वां दिन। हमारे यहाँ दूध का रेट काफी ज्यादा कम चल रहा है, क्योंकि कमर्शियल लेवल पे कोई भी काम नहीं करता। 30 से 35 रुपए में दूध में पानी डालकर तो दूध में नहीं बेच सकता। तो मुझे किसी ने आइडिया दिया कि भाई आप पनीर या अन्य प्रोडक्ट बना के बेच सकते हैं। तो पनीर तो बनाना मुझे नहीं आता, इसलिए पनीर बनाना सीखने के लिए मैंने एक अपने भाई को बुलाया था, जिन्होंने बड़े सरल तरीके से मुझे पनीर बनाना सिखा भी दिया है। अभी कल से पनीर बनाएंगे और आपको दिखाएंगे भी। अगर आपके पास इससे भी बेस्ट आइडिया है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिए।